हेलो दोस्तों, नमस्कार। आज की वीडियो में हम बताने वाले हैं, आज अनबॉक्सिंग करने वाले हैं ये है माइक का। ठीक है, कुछ पार्सल ऐसा है, आप देख सकते हैं। ठीक है, इधर कुछ ऐसा दिया है, इस तरह से दिया है। ठीक है, इसको अनबॉक्सिंग करते हैं। क्या आया, सही में आया है, क्या आया है, किस तरह से खुलेगा समझ। ये रहा पैकेजिंग। ठीक है, ये है मटेरियल और इसके अंदर कुछ नहीं है। ठीक है, इस तरह से पैकिंग हुआ है। ठीक है, आप देख सकते हैं। ये देखिए, फाइनली ये देखिए, ये ग्रेनो का माइक है, आप देख सकते हैं। ठीक है, ये सील पैक है, यहाँ से खुला नहीं है। देखते हैं इसके अंदर है कि नहीं। इसका एमआरपी है, कहीं दिया है कि नहीं दिया है। इसका अनबॉक्सिंग करते हैं। ठीक है, खोलते हैं। हम्म, कैसे खुलेगा समझ नहीं आ रहा है। अच्छा, घसकाने वाला। ये देख सकते हैं, इस तरह से दिया है। ये है, ये छोटा सा डब्बा है, इसमें माइक है। ठीक है, इसको भी खोलते हैं। देख सकते हैं, ये टाइप सी पोर्ट दिया है। ठीक है, ये रहा माइक। ठीक है, छोटा सा। ये है, और यहाँ दिया है टाइप सी। ये है, और क्या दिया है, ये कुछ दिया है, ग्रेनो 1 ईयर की वारंटी। ये कुछ दिया है। ठीक है, इसके अंदर क्या है, इसके अंदर ये देखिए, आप देख सकते हैं, ये टाइप सी पोर्ट दिया है। ठीक है, जहाँ तक चार्ज करने के लिए। ये तो हो गया दोस्तों, मेन है इसका माइक का टेस्ट करना, इसका माइक का आवाज़ कैसा आता है। ठीक है, ऑन करते हैं। इसमें दिया है ऑन करने का, आप देख सकते हैं।
ऑन हो गया है। अब इसको कनेक्ट करते हैं, इसको भी ऑन करते हैं। ब्लिंक कर दिया, आप देख सकते हैं, दिख रहा है, ब्लिंक कर रहा है, मतलब ऑन हो गया। ठीक है, अब इसको कनेक्ट करते हैं। ये रहा दोस्तों माइक। हेलो दोस्तों, नमस्कार। आज की वीडियो आप सभी को बताने वाले हैं अनबॉक्सिंग ग्रेनो माइक का। आप देख सकते हैं जो आवाज़ सुन रहे हैं मेरा, ये ग्रेनो माइक से आवाज़ आ रहा है दोस्तों। ठीक है, इसमें बस यही आपको इक्विपमेंट दिया जाता है। ठीक है, आप देख सकते हैं ये बॉक्स है, मतलब चार्जिंग बॉक्स, इसमें चार्जिंग कर सकते हैं। ठीक है, आई होप दोस्तों वीडियो पसंद है, वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और इसका डिस्क्रिप्शन पर लिंक दे दूंगा, बाय करना चाहते तो बाय कर सकते हैं। ठीक है, तब तक ले जय हिंद। अभी जो मैं आवाज़ जो कैंसिलेशन ऑन किया हूँ फर्स्ट स्टेज पर है। आप जो आवाज़ सुन रहे हैं वो फर्स्ट स्टेज का है। अभी मैं इसका दूसरा स्टेज ऑन करता हूँ। बटन अभी बटन दबा दिया हूँ, दूसरा स्टेज का। ये जो आवाज़ सुन रहे हैं ये दूसरा स्टेज का है। ठीक है, इसके बाद मैं आप तीसरा स्टेज चालू करता हूँ इसका कैंसिलेशन का। 3 स्टेज स्तर दिया रहता है। ये आपका तीसरा स्तर है वॉइस कैंसिलेशन का। जो आवाज़ मेरी सुन रहे हैं ये तीसरा वाला है। ठीक है, इसके बाद फिर प्रेस कीजिएगा तो नॉर्मल स्थिति में आ जाता है। ये जो आवाज़ मेरा सुन रहे हैं ये नॉर्मल आया है, ये जो इसका। ठीक है, आई होप दोस्तों वीडियो पसंद है, वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब कर लिए। तब तक ले जय हिंद।